सो गाइस, आज की जो अमेजिंग फैक्ट है वो है कि आप तो जानते होंगे टाइपराइटर आप तो सुन चुके होंगे। खास करके आप मोबाइल पे टाइप करते हो या लैपटॉप या कंप्यूटर आप यूज करते हो या डाटा एंट्री पे काम करते हो तो आप तो जानते ही होंगे कि टाइपराइटर क्या होता है। बट फ्रेंड्स, आप क्या जानते हो जो टाइपराइटर है TYPERRITER, ये जो टाइपराइटर जो लेटर्स है, क्या आप जानते हो लैपटॉप या कंप्यूटर के अंदर जो कीबोर्ड है उसके एक रो से ही कलेक्ट किया है। मेरे कहने का मतलब है जो रो होता है जो कंप्यूटर लैपटॉप के अंदर जो कीबोर्ड के अंदर टाइप करने के लिए, उसी एक रो से ही यहाँ पे आप कलेक्ट करके देखना, उसी एक रो से ही ये जो लेटर है कलेक्ट किया है और एक मीनिंगफुल है। तो बहुत ही हैरान हो जाओगे, जाके देख लेना, ये रियल है, सच है। तो क्या आप जानते थे इससे पहले इस फैक्ट के बारे में? उसके कमेंट के अंदर जरूर बता देना। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना। और अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो, ऐसा इंटरेस्टिंग फैक्ट वीडियो देखना चाहते हो इन फ्यूचर, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और आपके दोस्तों तक शेयर करके पहुँचा देना। तो बाय।